नमस्कार दोस्तों, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ऑक्सफोर्ड में कराए जा रहे हैं कुछ ऐसे कोर्स जो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है और एक बेरोजगार को दिला सकती है रोजगार। मात्र 3 महीने का कोर्स और मनचाही इनकम। यहाँ पे 2 किस्म के करियर कोर्सेज कराए जा रहे हैं, रिपेयरिंग कोर्सेज एंड मल्टीमीडिया कोर्सेज। ऑक्सफोर्ड पिछले कई सालों से विभिन्न क्षेत्रों की विद्यार्थियों को रिपेयरिंग कोर्स एंड मल्टीमीडिया कोर्स सिखा के जीवन में काबिल बनने हेतु सहायता किए जा रही है। रिपेयरिंग कोर्स में है मोबाइल रिपेयरिंग, कंप्यूटर हार्डवेयर, नेटवर्किंग, लैपटॉप रिपेयरिंग, डेस्कटॉप रिपेयरिंग, प्रिंटर रिपेयरिंग, मॉनिटर रिपेयरिंग, LCD, LED, TV रिपेयरिंग एंड CCTV रिपेयरिंग। मल्टीमीडिया कोर्सेज में है फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी, सिनेमाटोग्राफी, वेब डिज़ाइन, ग्राफिक डिज़ाइन, एनिमेशन, VFX, डायरेक्शन, स्क्रिप्ट राइटिंग एंड एक्टिंग। ऑक्सफोर्ड एक गवर्नमेंट रजिस्टर्ड सेंटर है। हर प्रकार के प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, आधुनिक यंत्र और माननीय शिक्षकों द्वारा কোর্সেস করায় যাতি শুধুমাত্র যে এখানে স্টুডেন্টসরাই নিজেদের কাজ শেখার জন্য আসে বা শুধুমাত্র যে স্টুডেন্টসরাই ইন্টারেস্টেড থাকে এই কোর্সটার প্রতি তা কিন্তু নয়। এখানে কিছু স্টুডেন্টস এমনও আসে তারা কিন্তু স্টুডেন্টস অথচ আমাদের এখানে স্টুডেন্টস কিন্তু বাই প্রফেশনাল, ওরা কিন্তু কোনো গভর্নমেন্ট সার্ভিস করছে কিংবা কোনো বাইরে কোথাও ভালো জায়গায় তারা ব্যবসা করছে বা কাজ করছে। তো আমি ফার্স্ট আমাদের এখানে স্টুডেন্টসকে জিজ্ঞেস করে নেব যে আপনি কোথা থেকে আসছেন এবং কি কাজ উনি করেন। कहाँ से आए हैं आप सर? हम बनपुर से आए हैं। बनपुर से। अच्छा, आप कौन से कोर्स यहाँ पे कर रहे हैं? मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स। अच्छा सर, कितने दिन हुआ आपको यहाँ पे कोर्स करते हुए? करीब करीब हमारे 4 महीना हो गया है कोर्स करते हुए। ओके सर, क्लासेस कैसे लग रहे हैं आपको? बहुत अच्छा लगा और सर लोग अच्छे, मतलब हेल्पफुल, मतलब सर लोग हैं। अच्छा, तो सर आपका फ्यूचर में क्या प्लान है? यहाँ से आफ्टर कोर्स सीखने के बाद आपका फ्यूचर में क्या प्लान है? हम जॉब भी करते हैं, गवर्नमेंट जॉब है। Okay. उसके बाद हम ऐसे ही मतलब अपने प्रैक्टिस के लिए, साइड इफेक्ट के लिए एंड साइड बिजनेस के लिए आप ये कर रहे हैं। আপনি কোথা থেকে আসছেন? আমার নাম হচ্ছে জয়জাতি রবি দাস, আমি আসানসোলেরই। ঠিক আছে, আমি একটা প্রাইভেট লিমিটেড কোম্পানিতে কাজ করি, সরস্বতী IT সলিউশন। এখন আপাতত ইসকো প্ল্যান্টে কাজ করছি, মানে কন্ট্রাকচুয়ালের মধ্যে কম্পিউটার মেনটেনেন্সে। সানডে সানডে আমাদের অফ থাকে, সেই জন্য আমি এখানে পার্ট টাইম একটা ক্লাস করছি, খুবই ভালো লাগছে। क्या कर रहे हैं आप? जी अभी तो मैं कॉम्बो चेंज कर रहा हूँ इस मोबाइल का। अच्छा सर हमको बता रहे हैं। ओके, तो आप कब से यहाँ पे ज्वाइन किए हैं? मेरा ज्वाइनिंग का बस 4 मंथ हुआ है अभी। अच्छा, तो क्लासेस कैसे चल रहा है? क्लासेस बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, सर भी बहुत ज़्यादा अच्छे से बताते हैं, हर चीज़ बढ़िया से समझ में आ रहा है, बहुत अच्छा क्लास हो रहा है अभी। अच्छा, तो आप आते कहाँ से हैं? जी हम हैं आसनसोल से। আসানসোল से। জি। আপনি কোথা থেকে আসছেন স্যার? আমি আসানসোল থেকে। আচ্ছা, আপনি কোথাও বাইরে কাজ করছেন? হ্যাঁ, আমি কোথায়? বার্নপুর স্কুলে কাজ করি, জয়বালাজি এন্টারপ্রাইজের তরফ থেকে মেনটেনেন্সের কাজ, হার্ডওয়্যার কম্পিউটার আচ্ছা মেনটেনেন্স। স্যার, তো আপনি এখানে কি শিখছেন? আমি একটা ডিপ্লোমা শিখছি, চিপ লেভেল ডিপ্লোমা। এখানে এটা কি এটা প্র্যাকটিক্যাল ক্লাস তো? হ্যাঁ, এটা মানে আপনি প্র্যাকটিক্যালি এখানে পুরোপুরি শিখছেন? প্র্যাকটিক্যাল। হ্যাঁ। আচ্ছা স্যার, তো আপনি যে এই মেশিনস পত্র, এই যে প্র্যাকটিক্যাল ক্লাসটা করছেন, এটা কতদিন ধরে আপনি করছেন? এটা আমাদের 18 মাসের কোর্স আছে। আচ্ছা স্যার। ঠিক আছে, আমার প্রায় 14 মাস হয়ে গেছে। আচ্ছা স্যার, মানে এরপর আপনি সার্টিফাইড হবেন এখান হ্যাঁ, থেকে? এবার এখান থেকে তো সার্টিফাইড। স্যার আপনি বাইরে কাজ করার সত্ত্বেও আপনি টাইমটা এখানে দিচ্ছেন কিভাবে? সপ্তাহে একটা দিন আমাদের ছুটি থাকে, সপ্তাহে একটা দিন এখানে আমি ক্লাস করি। স্যার, सर हम धनबाद से हैं। अच्छा, आपका नाम क्या है? तालीम अंसारी। कब से आप यहाँ पे काम कर रहे हैं? लगभग 2 महीने। अच्छा, तो मैं यही कहना चाहूँगी कि क्लासेस जो आप यहाँ पे ले रहे हैं रेगुलर, जी। क्लासेस कैसे होते हैं? यहाँ बेस्ट अच्छा, से है। टीचर्स यहाँ के कैसे हैं? टीचर है और सभी सब अच्छी तरह बता रहे हैं और सिखा रहे हैं। आप और सीख पा रहे हैं ना? जी बहुत अच्छे से। থ্যাংক ইউ। কি নাম? তুষার দাস, কোথা থেকে আসছেন? বাঁকুড়া থেকে আসছি। বাঁকুড়া থেকে আসছেন? বাঁকুড়া থেকে ইনি এখানে আমাদের অক্সবাড়িতে এসে পরে কোর্স করছেন। কি কোর্স করছেন স্যার? আমি মোবাইল কোর্স করছি। ওকে, তো কতদিন হলো আপনার এখানে কোর্সটা করা? আমার 2 মাস হচ্ছে। 2 মাস হচ্ছে। কিভাবে আপনি নিজেকে এইটাকে নিয়ে ফিউচারে ভাবছেন? হ্যাঁ, এটাকে নিয়ে ভাবছি, এটা শিখে আমি এটার থেকেই মানে ব্যবসা করব। वेरी गुड। क्या कर रहे हैं आप? मैम फ़ोन का चार्जर पिन चेंज कर रहा हूँ। चार्जर पिन चेंज हो रहा है। अच्छा, तो आप कहाँ से आ रहे हैं? आसनसोल। आसनसोल में। आप स्टूडेंट हो? यस। अच्छा, आप यहाँ पे ही करते हो क्लासेस या फिर बाहर में भी कोई क्लासेस करते हो? यहाँ पे क्लास करते हैं और स्कूल में। अच्छा, कितना दिन हुआ आपको यहाँ पे ज्वाइन किए हुए? 2 मंथ। 2 मंथ। क्लासेस कैसे चलते हैं? क्लासेस बम्पर चल रहे एकदम। আচ্ছা স্যার, থ্যাংক ইউ। কোথা থেকে আসছো তুমি? আমি আসানসোল থেকে আসছি। আসানসোল থেকে আসছো। কতদিন হলো এখানে তুমি কোর্সটা আমাদের ক্লাসে এখানে আসছো? 2 মাস হয়েছে আমার। 2 মাস হয়েছে। কী রকম লাগছে আমাদের ক্লাসেস?
করে খুব ভালো লাগছে আমার এখানে স্যারের ব্যবহার খুবই ভালো এখানে। আচ্ছা, আর তোমার কি রকম ফিউচারে প্ল্যান? এটাকে আমাদের ক্লাসেসে তুমি যে এখানে আসছো কষ্ট করে, এখানে যে কোর্সটা আমাদের শিখছো, এটাকে নিয়ে তুমি কোনো প্ল্যান করছো ভবিষ্যতে? এই কাজটা আমি খুব ভালো করে শিখে নিজে একটা বিজনেস আমি করতে চাই। वेरी गुड। अच्छा, तो आप कौन से कोर्स में यहाँ पे एडमिट हुए हैं? मोबाइल रिपेयरिंग के लिए। मोबाइल रिपेयरिंग के लिए कैसा चल रहा है क्लासेस? क्लासेस बहुत अच्छे चल रहा है। सुमित सर और अभिषेक सर काफ़ी अच्छा मतलब सपोर्ट करते हैं कोई भी तो सर, प्रॉब्लम के लिए। आप स्टूडेंट हो या फिर आप कोई जॉब भी करते हो? नहीं, मेरा एक इलेक्ट्रॉनिक्स का शॉप है, वहाँ पे मैं अपना शॉप भी चलाता हूँ और इधर रिपेयरिंग भी सीख रहा हूँ। ওকে, কোথা থেকে আসছো তুমি? আমি আসছি দমানি, আচ্ছা, কতদিন হলো এখানে তুমি শিখছো কাজ? প্রায় 5 মাস হয়েছে। কোন কোর্সে তুমি ভর্তি হয়েছো? মোবাইল রিপেয়ারিং। আচ্ছা, ক্লাসেস কেমন চলছে এখানে? ক্লাস এখানে খুব ভালো হয়। আচ্ছা, তুমি রেগুলার ক্লাস আসো? হ্যাঁ, রেগুলার ক্লাস এখানে হয়। আচ্ছা, তুমি যদি কোনো দিনও বাইরে থাকো কিংবা কোনো দিন বাইরে কোনো জায়গায় ফেসে যাও, তো স্যাররা কি তোমাদেরকে সেই কোর্সটার জন্য আলাদা ক্লাস করিয়ে দেবে তো? হ্যাঁ, আলাদা ক্লাস করিয়ে দেবে। हेलो एवरीवन, मेरा नाम अशोक कुमार राजभर है। मैं रानी साहब मिठानी से आया हूँ। फर्स्ट में मैं मोबाइल के बारे में नेट पर मैंने जानकारी पाई और मैं यहाँ ऑक्सबेरी इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया। हमको लगता था कि मोबाइल बहुत हार्डली चीज़ है, इसीलिए हम लोग को थोड़ा बहुत ज़्यादा घबराहट होती थी और समझ में नहीं आता था। हम लोग दुकान में भी जाते थे तो कस्टमर जो दुकानदार है हम लोग से एक्स्ट्रा पैसे या कुछ ऐसा वैसा कहकर हम लोग से ज़्यादा पैसे ले लेते थे। इसलिए हम लोग ने यहाँ पे नेट पे सुना और ऑक्सबेरी में आकर एडमिशन लिया और ऑक्सबेरी में एडमिशन लिया और इसके बाद हम लोग यहाँ पे ट्रेनिंग शुरू हो गई। इसमें सब लोग हम लोग को इतना अच्छी तरह से ट्रेनिंग करते हैं कि हम लोग को अब ये हार्डली चीज़ बहुत नॉर्मल हो गया है और नॉर्मली लगता भी है। और जो मोबाइल का पीसीबी चिप लेवल जितना भी कोर्स है, हार्डवेयर से लगाई सॉफ्टवेयर तक सभी जानकारी हम लोग को दी जाती है और अधिक से अधिक जानकारी जो भी हो एवरीवन छोटी से छोटी जानकारी भी हम लोग को मिलती है। मेरा नाम कुमार सिंह है, मैं बरनपुर का रहने वाला। मैंने किसी ऐड के जरिए ऑक्सबेरी का नाम सुना, मैंने यहाँ इस इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया। यहाँ पर आके मुझे बहुत ज़्यादा जानकारी मिली, मोबाइल को किस तरह खोला जाता है, चिप लेवल का काम से लेकर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर तक की जानकारी मुझे मिली। यहाँ के टीचर बड़ी हैं, अच्छे हैं, फ्रेंडली हैं। कोई भी तरह का प्रॉब्लम होता है, अगर कोई मोबाइल का प्रॉब्लम होता है तो आप यहाँ ला के दीजिए, यहाँ पर सॉल्व होता है। और अगर किसी को मोबाइल रिपेयरिंग के बारे में जानकारी या सीखनी है तो आप ऑक्सबेरी में आकर विजिट कर सकते हैं।